शक्ति शहर में आईपीएल स्टार्ट होते ही कुछ लोग सट्टे खिला रहे हैं, इस तरह की सूचनाएं पुलिस को प्राप्त हो रही थी विभिन्न माध्यमों से, जिस पर त्वरित कार्रवाई करने के लिए पुलिस अधीक्षक महोदया के द्वारा एक विशेष टीम गठित की गई थी, जिसके द्वारा आज शक्ति नगर के अमन गर्ग को संदेह के आधार पर जब तलाशी ली गई, तस्दीक कर उसके पास से जो 2 मोबाइल मिले उसमें क्रिकेट लाइन गुरु तथा ग्रैंड एक्सचेंज के नाम पर 2 सॉफ्टवेयर और ऐप के माध्यम से क्रिकेट ऑनलाइन सट्टा खिलाया जा रहा था और जिस पर तस्दीकी पश्चात विधिवत कार्रवाई करते हुए दोनों मोबाइल को जब्त कर छत्तीसगढ़ जुआ प्रतिषेध अधिनियम की धारा 7 के तहत विधि सम्मत कार्रवाई की जा रही है और इसे कल माननीय न्यायालय में पेश किया जाएगा।